स्टैंडर्ड रिप्रेजेंटेशन ऑफ सर बूलियन एक्सप्रेशन सर। ओके सो वी हैव सीन, कैन यू सी माय स्क्रीन? नॉट येट सर। नो सर। ओके नो सर। सो आई थिंक नाउ यू कैन सी माय स्क्रीन राइट? यस यस सर। ओके सो वी हैव सीन दिस थिंग यस्टरडे, वी हैव कंप्लीटेड स्टैंडर्ड रिप्रेजेंटेशन ऑफ अ लॉजिकल फंक्शन राइट? सो देयर आर टू वेज टू रिप्रेजेंट अ फंक्शन, वन इज एसओपी एंड अनदर इज पीओएस, स्टैंडर्ड representation sum of product and product of sum, right? So yes, what is sum of product? So there are some sum terms, right? And there are some product terms. So sum terms hum bolenge max terms and product terms hum bolenge mean terms, right? And then we have seen what is SOP. SOP is nothing but what we are doing. We are just adding the product terms, right? So this is sum of product, okay? Or sum of product is nothing but taking summation of all the mean terms, right? Yes, no, summation of mean terms. Represent aise kar sakte na, summation of mean terms. Yes, no? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. And yes, then sir. We have seen a product of sum. So in product of term, we are taking the product of all the sum terms, right? So sum terms ko kya bol sakte hum? Max terms, which are denoted by capital M. And we are taking the product. So jaise hum summation likhte hai na, waise product bhi hoga. Samajh mein aa raha hai aapko? So this is product of pi means product. Product of all the max terms, right? Okay. And then we have seen that this is the famous table. We have seen that if this is a decimal equivalent, right? These are all the decimal numbers 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. And its binary equivalents are given here. Or let us say that there are three literals. What are the three literals? A, B, C. So how many possible combinations are there? How many literals are there? There are three literals. So how many possible combinations are there? Eight. So eight possible combinations are there, which can be represented by, yes, how many possible combinations? 2 raised to 3. That is eight possible combinations, right? Can be there. So these are the eight possible combinations. I have told you how to write it, okay? And then these are the decimal equivalent numbers. And then if I want to represent the first case by using the product term or by using the min term, I can take the product of A bar, B bar, C bar, where A bar is nothing but 0, B bar is nothing but 0, and C bar is nothing but 0. So likewise, I can represent each and every decimal equation or decimal equivalent number or the binary number or each case in the combination by using either a product term or a sum term, right? So product term is always represented by small m and sum term is always represented by capital M. Samajh mein aa raha hai aapko main kya bol raha hu? Yes sir. Yes sir. Okay, great. So usme humne ye bhi dekha tha ki agar aapko jaise 2, 3, 7 represent karna hai. So this is summation of min terms of kaun se min terms hai? 2, 3 and 7. So dekhiye 2, 3 aur 7 ke equivalent jo kuch aapko product terms hai, unka addition kar dena hai yahan par. So aapko jamega ye? Ye, in this way I can write the expression, or another way of writing the expression, right, is this product of sum form mein 1 to 4. So one ke corresponding jo aapka sum term hai, uske baad mein 2 ke corresponding aapka jo sum term hai aur 4 ke corresponding aapka jo sum term hai, in teeno ka kya lena hai aapko? Product lena hai. So like that we can represent. Yes, no? Yes sir. Okay. So this is a standard representation. This is what is called as your standard representation. Okay, abhi suniye. Now let us move on and go to some new topic, right, which we will be learning, right? So this we can see that there are two forms, right? So canonical form, right? Canonical form matlab kya ki isme har ek term mein every literal will be present. Samajh mein aa raha hai main kya bol raha hu, right? So suniye, jaise abhi jo maine yahan par expression likha tha wo canonical form hai ya simple form hai? Simple form. That is called as canonical. Canonical form कहाँ से आएगा? जब whenever I will take the min term and max term from this table. मतलब उसमें क्या रहेगा? उसमें all the variables will be present. A भी present है, B भी present है, C भी present है, right? समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? Yes sir. Okay, अभी बोलिए. Y is equal to
ए बी प्लस बी सी प्लस ए सी, ये कैनोनिकल है या नहीं है? कैनोनिकल है सर, नहीं है। क्यों? क्योंकि एपिलेटरल्स आर इसमें नॉट प्रेजेंट। इसमें कौन मिसिंग है? सी मिसिंग है। सी इसमें कौन मिसिंग है? ए मिसिंग है। ए इसमें कौन मिसिंग है? बी मिसिंग बी है। सो दैट्स व्हाई इट इज नॉट कैनोनिकल फॉर्म। कैनोनिकल फॉर्म कहां से आएगा? हम टेबल से ला सकते हैं। समझ में आ रहा है? मतलब हर टर्म में तीनों लिटरल्स होने हाँ चाहिए। एग्जैक्टली। मतलब हर इसमें तीनों भी चाहिए हमारे लिए। समझ में आया? यस सर, यस ओके सर। ओके। सो स्टैंडर्ड फॉर्म ऑफ कैनोनिकल पीओएस, राइट? सो दिस इसको बोलेंगे हम स्टैंडर्ड फॉर्म। ओके अभी सुनिए। नाउ लेट अस, अगर फोर वेरिएबल्स रहेंगे तो फिर आप कर सकते हो टेबल, यस नो? तो यस सिंपल सर, है, यस सर। एबीसीडी। सबसे ये लाइन में क्या लिखेंगे आप? 0 1 0 1 0 1, हाउ मेनी पॉसिबल कॉम्बिनेशन? 2 रेज़ टू 4, 16, 16 16, पॉसिबल कॉम्बिनेशन, राइट? सो 0 16 0 सर। 1 कितने चाहिए आपके? 16 चाहिए। उसके बाद में यहाँ पर क्या लिखेंगे? राइट, 2 0s 2 1, राइट? 2 0s 2 1, 2 0s 2 1, 2 0s 2 1। उसके बाद में यहाँ पर क्या आएगा? 4 0s 4 1, 4041, 4 0s 4 1, राइट? और यहाँ पर फिर क्या? 8 0s and 8 1। सो लाइक दैट यू विल गेट ऑल द पॉसिबल कॉम्बिनेशंस। एंड इफ यू स्टार्ट राइटिंग द नंबर फ्रॉम 0 to 15, राइट, सो यू कैन गेट द इक्विवेलेंट नंबर, राइट? फॉर एग्जाम्पल, दिस इज 3, दिस इज 4, दिस इज 5, राइट? सो व्हाट इज द बाइनरी इक्विवेलेंट ऑफ 5? 0 1 0 1। समझ में आ रहा है? व्हाट इज बाइनरी इक्विवेलेंट ऑफ 14? बोलिए आप, बोलिए। 1 1 1 0, 1110, करेक्ट? समझ में आया आपको मैं क्या बोल रहा हूँ? यस सर। ओके अभी अभी और एक बात, राइट? अगर आपको इसके इक्वालेंट में आपको मीन टर्म लिखना है तो कैसे लिखेंगे? ए बार बी बार प्लस सी ई डी बार, बी करेक्ट? बी यस सर। ओके, इसका इक्वालेंट अगर आपको मीन टर्म लिखना है तो कैसे लिखेंगे? ए बी सी बार ए सी बार डी। करेक्ट, यस नो? यस सर, यस सर। ओके ओके। सो ये सिर्फ मैंने जो आपको बताया था दैट वाज फॉर 3 वेरिएबल्स। नाउ दिस इज फॉर योर 4 वेरिएबल्स। ओके नाउ दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कॉम्प्लीमेंट्री प्रॉपर्टी ऑफ मीन टर्म्स एंड मैक्स टर्म। इसका मतलब ये है कि इफ यू आर राइटिंग सम एक्सप्रेशन वाई इज इक्वल टू 0 3 6 7 10 12 15, सो इसमें हाउ मेनी लिटरल्स आर देयर? कितने कितने वेरिएबल्स प्रेजेंट है? 4। कैसे फोर रिप्रेजेंट करेंगे हम? ए बी सी डी। व्हाई? क्योंकि मैक्सिमम नंबर इसमें 15 है। यस नो? यस सर, यस ओके सर। ओके। तो इसका इसका एक्सप्रेशन लिख सकते हो आप वो टेबल में से? यस सर। ओके ओके। सो नाउ यू सी व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन दिस टू? टेक 2 मिनट्स, 2 मिनट्स ऑफ टाइम एंड टेल मी व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन दिस टू? What is the meaning of this statement? This is very, very important statement. The upper one is product and upper one is sum and second one is product form. Okay, good. But both are complementary. एक इसमें जो नंबर्स नहीं है वो नीचे में है, राइट? यस सर, यस सर। जस्ट अ सेकेंड।
Yes, so where were we? Yeah, so can you see my screen? Yes. Yes, sir. Yes, sir. So these are complementary property, right? Means if you are writing the expression by using the main term, you can write the same expression by using the max term, right? But you have to not include the numbers which you are using by the main term. Means ये जो एक्सप्रेशन मिलेगा आपको और ये जो एक्सप्रेशन मिलेगा, तो दोनों एक्सप्रेशन कैसे रहेंगे? इक्वल रहेंगे, राइट? लॉजिकल इक्वालेंस. ओके, यस. यस सर, ओके, सो लेट अस सी आवर नेक्स्ट पार्ट, राइट? सो दिस स्पेसिफिकेशंस. नाउ यू नो सिंप्लीफिकेशन ऑफ द बुलियन एक्सप्रेशन, राइट? सो वी कैन सिंप्लीफाई द बुलियन एक्सप्रेशन. वी कैन सिंप्लीफाई द बुलियन एक्सप्रेशन. सो हाउ टू सिंप्लीफाई द बुलियन एक्सप्रेशन? सो देर इज वन वे टू सिंप्लीफाई द बुलियन एक्सप्रेशन बाय यूजिंग बुलियन अलजेब्रा. यस, यस यस सर, सर. सो अनदर वे ऑफ सिंप्लीफाइंग द बुलियन एक्सप्रेशन, एंड when the complexity will increase, so another way is your Karnaugh map, right? So what we call it as K map, right? So we will look what is K map, right? In today's lecture, our aim is to understand what is K map, right? So basically, this is the information that this K map, all the cells are ordered by using the gray code. So what is gray code? So whenever I'm changing one number, whenever I'm changing the number, or whenever I'm changing the binary number, let us suppose आपको एक example देता हूँ, 0011, right? So whenever I'm taking another number, if I'm writing 1011, how many bits I'm changing here? Only one bit, right? Yes, sir. Okay. So this is according to the gray code. Whenever I'm changing again this 1111, how many bits I'm changing here? Two bits. Only one, na, with respect to the previous one. Okay. If Oh, I'm yes, writing sir. here 0011, how many bits I'm changing here? Two. Two bits. Two bits, right? So see, the thing is, what I want to say that here, from here to here, gray code is valid. From here to here, gray code is valid. From here to here, gray code is not valid. What is gray code? Gray code means what? Whenever you are changing the cell, the only one combination of the input condition is changing. समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? Getting? If I am यस सर, changing combinations, then it is not according to the gray code. And whenever you are dealing with the K map, gray code is used. Getting? So optimal groups of ones or zeros are identified, which represents the term of canonical form of logic expression in the truth table, and this I will explain you with an example. Okay, but आपको याद में क्या रखना है कि whenever I am changing this thing, okay, whenever I am going from one cell to another cell, only one digit should be changed. Any problem in this? नो सर, यस, ओके. सो यू नो के मैप पहले मैं आपको यहां से बताता हूँ, देन यू विल गो टू एग्जाम्पल. तो यहां से आपको मे बी 20% ही समझेगा. व्हेन आई विल टेक द एग्जाम्पल, एट दैट टाइम ऑल द कॉन्सेप्ट्स विल गेट क्लियर. बट आई विल जस्ट गिव यू द इंट्रोडक्शन टू के मैप. सो के मैप टेक्निक प्रोवाइड्स द ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन एज वेल एज द सिस्टमैटिक मेथड फॉर सिंप्लीफाइंग द बुलियन अलजेब्रा, for boolean expression or logic expression, right? So which boolean algebra, somewhat it takes much time to apply some laws and then simplify the expression, right? K-map is an array of cells, right? We are just arranging the numbers in the array, right, in rows and columns. Okay, and then K-map provides the simplest form of POS or SOP expression, right? And that is called as your minimal expression, right? Then the information contained in the truth table, or we may say rows and columns, right, is represented in the K map. And then K map, we can use some rules to simplify the expression with 2, 3, 4, or 5 variables. Okay, so we can express
एनी नंबर ऑफ वेरिएबल्स बाय यूजिंग द के मैप. ओके, सो लाइक दिस ये के मैप ऐसे ड्रॉ करते हैं हम लोग. ओके, ये के मैप ऐसे ड्रॉ करते हैं. तो मैं आपको सिंपलेस्ट वे में बताता हूँ क्या होता है. राइट, कैन यू सी माई स्क्रीन? यस Yes, sir. Yes, sir. It is visible. Yes, sir. Okay. So what I am doing, you know, I will just zoom so that okay. Now you just see what I will do. You know, if I want to represent, let us say that if I want to represent two numbers, right? So two number, we will represent karenge? A, right? One number is, let us suppose A, another is B. How many possible combinations? Four possible combinations, right? So हम क्या करेंगे पता है क्या? I will just divide this cell into two parts. और मैं क्या करूंगा, यहाँ पर जो है ना, यहाँ पर A के possibilities लिखूंगा और यहाँ पर B के possibilities नीचे में लिखूंगा. A के possibilities क्या हो सकते हैं? एक तो A zero हो सकता है, नहीं तो फिर one हो सकता है. Correct? Yes, sir. Yes, sir. B कैसे हो सकता है? एक तो zero हो सकता है, नहीं तो one हो सकता है. Right? अभी देखिए, सुनिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. इसका डेसिमल नंबर बोलो. 00 01 2 3. ओके, तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ. ये अभी देखिए, यहाँ पर कितने सारे ब्लॉक्स है. देखिए मैं डॉट देता हूँ, 1 2 3 4. समझ में आया? यस. ओके, तो ये ब्लॉक को मैं नंबर दे दूंगा. राइट, व्हाट इज दिस ब्लॉक नंबर? 00 0 0 देन 01 1 2 3. करेक्ट? यस नो? ओके, नहीं तो फिर सुनिए, हाँ, इसको मैं 00 01 1 10 2 11 3. समझ में आया? यस सर. ब्लॉक्स को नंबर दे दिया मैंने. यस नो? यस सर. तो देखिए अभी अभी क्या है ना, अभी मैं इसको नंबर इस तरीके से दूंगा कि ए बी ले रहा हूं मैं. ए बी 00 01. पहले ए आएगा, बाद में फिर बी आएगा. तो पहले ए बाद में बी, 0 और फिर ये 1. 01 इज 1, दिस इज 2. Yes, no? Yes, sir. Yes, sir. Okay. तो ये हम फिक्स कर देंगे, इसको ऐसे ही नंबर देने, 0 1 2 3. Yes? Yes, sir. Yes, sir. Okay. अभी देखिए, अभी उसके बाद में ये हमारे पास में ये और एक था. ये कितने कितने वेरिएबल्स का है? 3 वेरिएबल्स का. सो 3 वेरिएबल्स का मैं कैसे लिखूंगा यहाँ पर, बोलिए. सो आई कैन टेक 2 वेरिएबल्स एट अ टाइम. सो आई एम राइटिंग हियर. So I am writing, let us say that मैंने A लिख दिया. So A के possible combinations कहाँ पर आएंगे? Right side में. So how many possible combinations of A are there? Either A can be 0 or A can be 1. बराबर है? Yes sir. Yes sir. अभी अभी उसके बाद में मैं क्या कर मुझे क्या करना है ना, I will just ओके, ए के दो ही पॉसिबल कॉम्बिनेशन है. अभी कौन से बचे हैं वेरिएबल्स? बी और सी बचे हैं. तो बी सी को मैं कंबाइन ले लूंगा, बी सी को मैं कंबाइन ले लूंगा, उसके पॉसिबल कॉम्बिनेशन नीचे लिखूंगा. ओके, सो उसके पॉसिबल कॉम्बिनेशन कैसे लिख सकता हूं मैं? 00 01 10 11. है ना, ये पॉसिबल कॉम्बिनेशन है. यस सर. ओके, तो देखिए सुनिए, इसमें क्या है ना, इसमें मैं क्या लिख सकता हूँ. देखिए 0 0 0 0, ये अभी कितने ब्लॉक्स है? 1 2 3 4 5 6 7 8. तो 8 ब्लॉक्स ही होंगे ना, 3 लिटरल्स है. तो उसको नंबर कैसे दे दूंगा मैं? 0 0 0 0 0. बराबर, कॉलम जो ब्लॉक्स है उसको नंबर दे रहूंगा 0 0 1. तो ये बन गया आपका 1. उसके बाद में 0 1 0, क्या हो गया आपका? 2 2 3. उसके बाद में 1 0 1 1 0 0 4 5 6 7. समझ में आ रहा है आपको मैं क्या बोल रहा हूँ? यस सर. यस सर. यस. ओके, लेकिन अभी सुनिए, अभी हमेशा याद रखिए,
ऐसे होगा क्या? बिल्कुल नहीं होगा ऐसे. क्यों नहीं होगा? क्यों नहीं होगा? बिकॉज इट इज नॉट फॉलोइंग ग्रे कोड. ग्रे कोड देखिए, यहां से यहां तक कितना ट्रांजिशन हो रहा है? जीरो जीरो ही रह रहा है, जीरो का वन हो रहा है, सिर्फ एक डिजिट का ट्रांजिशन हो रहा है. यहां से यहां कितने डिजिट्स का ट्रांजिशन हो रहा है? टू डिजिट्स. टू डिजिट्स का, टू डिजिट्स चलेगा क्या? नो सर. नो सर. नो सर. सो इसीलिए इसीलिए व्हाट आई विल डू यू नो, सो दैट्स व्हाई इंस्टेड ऑफ राइटिंग दिस थिंग, इंस्टेड ऑफ राइटिंग दिस थिंग, कैन आई राइट इट लाइक दिस? सो आई एम जस्ट रबिंग दिस थिंग एंड देन आई विल ऑलवेज राइट वन वन. अभी कितना? यहां से यहां तक एक का, यहां से यहां तक एक डिजिट का, एंड देन व्हाट पॉसिबिलिटीज रिमेनिंग? 10. चलेगा ऐसे लिखे तो? यस सर. यस सर. ग्रे कोड फॉलो हो रहा है ना? यस हो ही रहा है. करेक्ट. नाउ यू कैन राइट, सो दिस इज 0 1 2 3 4 5 6 7. समझ में आया? यस सर. यस सर. समझ में आया? यस सर. ओके ओके ग्रेट. नाउ सर, सर हाउ टू राइट द डेसिमल नंबर? सर डेसिमल नंबर इसमें नहीं होगा. ओके समझ में आ रहा है? नो सर. ये 0 1 2 3 4 ये किस मतलब कैसे अरेंज किए इसको? हाँ डेसिमल नंबर्स मतलब. अच्छा ये क्या, ये देखिए ए बी सी से जा रहा है ना हम, 0 0 0 0 ए 0 B 0 C 1. तो देखिए ए 0 B 0 C 1, पहले ए का वैल्यू लिया. समझ में आ रहा है? यस सर. नो इट इज फाइन. रोज एंड कॉलम्स. ओके यस गेटिंग? यस सर. ओके आप बोलेंगे सर मुझे ऐसा नहीं लिखना है, मुझे ऐसा लिखना है कि मुझे है ना ए, आपने ए ए और बी को साथ में रखना है, मैंने ए और बी को साथ में रखना है, ए बी को यहाँ पर साथ में रखना है, सी को यहाँ पर साथ में रखना है, तो ऐसे चलेगा क्या? चल सकता है ना? कैसे चलेगा बोलिए? ए बी 0 0. हाँ सो सी के कितने पॉसिबिलिटीज है? दो पॉसिबिलिटीज. सी कैन आइदर बी 0 और कैन बी 1. और ए बी के पॉसिबिलिटीज यहाँ पर लिखो और यहाँ पर नंबर्स लिखो. चलो लिखो, जस्ट टेक 2 मिनट्स ऑफ टाइम and try to write the numbers and then we will check. okay aur ye hone ke baad mein, we can go for 4 digits, right? so 4 digits mein kaise hoga? dekhiye 4 digits mein grey code follow hona chahiye, ye sabse main important baat hai hamari. okay so 4 digit mein kaise hoga? to dekho 4 digit mein, 4 digit mein ye do column a b rakh ke aur ye c d rakh ke aap draw karo, ये नंबर्स लिखो. एक्चुअली ये सेल्स जो है 1 2 3 4, तो इसमें कितने सेल्स आएंगे? 16. इसमें कितने आ रहे हैं? 8. नंबर लिखे 0 से 7 तक सब इसमें, और यहाँ पर 0 से 15 तक लिख सकते हो? ट्राई कीजिए.
Have you written it? Hello? Yes, sir. First answer, second one solving. Okay. So I'm writing it. So this will be 00011110. Sequence yaad rakho. This will be यहां पर नंबर्स कहां से आएंगे? So, यहां पर नंबर्स आएंगे यहां से करेक्ट. यहां से नंबर आ रहे हैं यहां पर. सो ये यहां पर नंबर कैसे आएंगे बोलिए? 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 देखिए 1 1 1 1 करेक्ट. यस नो? यस सर. समझ में आया सबको? यस सर. यस नो? तो देखो सिंपल है, एक बार आपने लिखना चालू कर दिया ना तो आपको समझ में आ जाएगा. जैसे मैंने यहां पर लिखा 01, नीचे 1 क्यों लिया? क्योंकि ए बी जी सी राइट. सो ये 001 इज इक्वेलेंट टू 1, 001 इक्वेलेंट टू 1. तो फिर ऊपर में फिर 2 3, उसके बाद में एक रो छोड़ दीजिए क्योंकि ये 1 1 वाला रो है, इधर 4 5 आखिरी में यहाँ पर. करेक्ट? यस नो? यस सर. ओके, एनी प्रॉब्लम इन दिस? नो सर. सिंपल है? यस सर, सिंपल. तो ये जो नंबर्स है ना, ये नंबर्स मैंने सिर्फ वो कॉलम मतलब जो ब्लॉक है उसका नंबर दिया है. ओके, तो ये जो ब्लॉक है उसका नंबर यहाँ पर अगर हमने दिया तो ऐसे नंबर्स आ गए फिर हमारे. ये नंबर समझ में आ रहा है ना? यस नो? यस सर. ओके ओके. सो सी के मैप रैप अराउंड द एजेस राइट. सो रैप फ्रॉम फर्स्ट टू लास्ट कॉलम और रैप टॉप रोज टू बॉटम रोज. ओके, सो एनीवे व्हाटएवर वी आर डूइंग, सो दीज आर द रैपिंग थिंग्स. सो ऑल द थिंग्स आर अकॉर्डिंग टू द ग्रे कोड. ओके, व्हाई वी आर डूइंग सो? बिकॉज वी वांट टू चेंज ओनली वन एट अ टाइम, सिंगल बिट चेंज इन अ कोड फॉर एडजेसेंट मैप सेल. इसीलिए हम व्हाट वी आर डूइंग इज दिस थिंग. ओके, नाउ के मैप आर हार्ड टू ड्रॉ एंड विजुअलाइज फॉर मोर देन 4 डायमेंशंस and virtually impossible for more than 6 dimensions. But no worries, right? We will see only for 2, 3 and 4 variables or literals. Is it okay? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, now, you know, you can either put min terms and max terms in the K-map like this. Okay. So, basically, most of the times we will deal with the min terms. Okay. So, we will deal with min terms. So here we can put our min terms or max terms. Is it okay? Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Now, so if this is 4 variable, we can write min and max term, obviously. Okay. So now, how to ye structure samajh mein aa gaya K-map ka aapke? Yes, sir. Yes, sir. Okay, okay. Yes, sir. Now, how to simplify the things? Okay. So first of all, we need to identify the adjacent group, right? The group size is 2, 4, 8 means 2 to the power n. ये size का आपका group का size चाहिए. Okay. Then see the values of variable associated with these groups. Okay. उसके variables के values देखिए. मैं ये सब बाद में बताऊंगा. Okay. उसके बाद में one only one variable will be different, right?
एंड इट गेट्स एलिमिनेटेड, जो डिफरेंट रहेगा वो एलिमिनेट हो जाएगा, नहीं तो जो कॉमन है उसको ध्यान में रखना हमें. ओके तो ये सिर्फ मैं जो बोल रहा हूँ ना वो सिर्फ ध्यान में रखिए कि जो कॉमन है वो हमें ढूंढ के निकालना है, जो कॉमन है वो हमें ढूंढ के निकालना है, और उसके बाद में ग्रुपिंग करना है. लेकिन ग्रुपिंग का साइज क्या चाहिए, एक तो दो का ग्रुप हो सकता है, नहीं तो चार का ग्रुप हो सकता है, नहीं तो फिर आठ का ग्रुप हो सकता है. उसके बाद में दूसरे जो वेरिएबल्स है, ओके दूसरे जो वेरिएबल्स है ओके, तो उसका लाइक विल अपियर इन एंडेड फॉर्म, ओके एंड इट विल बी अनकम्प्लीटेड फॉर्म इट्स वंस एंड कॉम्प्लीमेंट फॉर्म इट्स इट इज जीरो, राइट. सो ये मैं आपको जब हम सॉल्व करेंगे तभी बताऊंगा इसका मतलब क्या है. एंड देन डिटरमाइन द टर्म करस्पॉन्डिंग टू ईच एडजेसेंट ग्रुप, वो टर्म को हमें देखना है एंड फाइनली वी कैन लाइक एड इट और ऑडिट. ओके सो वी विल सी सम ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म. सो सम ऑफ प्रोडक्ट फॉर्म में जो कुछ सिंप्लीफाइड वर्जन है उसका और हम करेंगे. ओके सो ये प्रोसीजर होता है एंड आफ्टर दैट we are representing on the truth table. Okay, so we can represent it. So this is the procedure which is given, and then these are the examples. For example main aapko chalo yahan par leke chalta hu. Agar do ka group hoga to, right, agar do ka group hai तो आपको रियलाइज करना है. एम आई ऑडिबल? यस सर. ओके यस सर. नाउ लेट अस से दैट दिस y इज इक्वल टू 0 0 0 1, करेक्ट, ये है आपका. ओके सो इसका मतलब क्या है, y इज इक्वल टू a इनटू b, इज इट करेक्ट? यस सर. है ना. ओके अभी देखिए, अभी मैं क्या करूंगा पता है क्या, नाउ दिस 0 1 2 3, राइट, ये जो रेफरेंस नंबर है ये मैं थोड़े छोटे छोटे अक्षर में लिख दूंगा. सो दिस इज 0, दिस इज 1, दिस इज 2 एंड दिस इज 3, करेक्ट. ओके अभी देखिए, अभी मुझे क्या करना है ना, मुझे y इज नथिंग बट a डॉट b. ओके तो देखिए इसके डेसिमल इक्विवेलेंट क्या आएंगे, इसके डेसिमल इक्विवेलेंट है 0 0 1 2 3. तो 1 कहां पर लिखना चाहिए मुझे, 1 कहां पर आ रहा है वो कॉन्सेंट्रेट कीजिए, 1 कौन से कॉलम में आ रहा है, 3rd कॉलम में. सो सिर्फ 3rd को 1 लिखूंगा, बाकी यहां पर कुछ भी नहीं लिखूंगा. ओके यस यस सर. ओके तो अभी यहां से एक्सप्रेशन कैसे लिखेंगे हम, यहां से एक्सप्रेशन लिखेंगे यहाँ पर कौन सा वेरिएबल है और यहाँ पर कौन सा वेरिएबल, इन दोनों का एंड ऑपरेशन करना है. तो यहाँ पर कौन सा वेरिएबल है, 1, 1 मतलब a और a बार, a सर, a, यहाँ से a हो गया. और उसके बाद में यहाँ पर क्या है, b और b बार, b, सो a इनटू b, समझ में आया? यस सर. गेटिंग? यस सर. ओके. अभी सुनिए, नाउ द थिंग इज दैट इफ आई राइट हियर आपको एग्जाम्पल के लिए, मैं थोड़ा सिंप्लिसिटी के लिए मैं आपको ये कर रहा हूं. ओके और एक एक्सप्रेशन लेके बताता हूं मैं. 0 1 1 0 कौन सा गेट है ये, तो इसको हम बाद में एनालाइज करते हैं. ओके कहां कहां पर 1 लिखना चाहिए मुझे के मैप में, सिंप्लीफिकेशन एक्सप्रेशन चाहिए तो 1 एंड 2, बाकी यहां पर आएगा? नो सर. ओके चलो ये इसमें क्या लिखेंगे, यहां पर क्या आएगा बोलिए, यहां पर क्या है, ए बी टेस्ट, यहां पर क्या है ए बार, यहां पर क्या है बी बार, यहाँ पर क्या है बी, बोलिए ये कहां पर आएगा, इन दोनों का ग्रुप हो सकता है क्या, नहीं हो सकता है, करेक्ट. ओके बोलिए तो यहाँ पर इसको, इस नंबर को कैसे रिप्रेजेंट करूंगा, ए मल्टीप्लाइड बाय बी बार. ओके इसको कैसे रिप्रेजेंट करूंगा, ए बार मल्टीप्लाइड बाय बी, और ये कौन से टर्म्स हो गए, प्रोडक्ट टर्म्स, इनको मैं क्या करूंगा, add, and this is your final expression, correct?
and this is nothing but A XOR B. Is it correct? Yes, sir. समझ में आया? Yes, sir. Yes, sir. Okay, okay. अभी है ना, अभी थोड़ा सा हम क्या करेंगे? We will move towards this. Okay? So हम क्या करेंगे? I will just rub these things. I will rub these things. Okay? And also maybe I will rub map. We will always use min terms. Okay? ओके और ये रेफरेंस के लिए हम थोड़ा सा इसको छोटा छोटा लिख देंगे राइट सो रेफरेंस के लिए कैसे लिखेंगे हम यहाँ पर बोलिए ये क्या है जीरो जीरो यहाँ पर जीरो वन वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन ओके करेक्ट यस सर ओके अभी अभी सुनिए अभी नाउ नाउ लेट अस सपोज Let us suppose I want an expression, and let us suppose the output of expression is okay. This is the expression. Chalega? Okay. Yes, ये आपका expression है. अभी देखिए, अभी यहाँ पर one कहाँ पर लिखना है मैंने? वन कहां पर लिखूंगा बोलिए वन टू फोर सेवन हाँ देखिए यहां पर ये वन है ये वन है ये वन है ये वन है करेक्ट तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं y इज इक्वल टू इट इज समेशन ऑफ मीन टर्म्स ऑफ कौन से यहां पर वन है वन पे वन है टू पे वन है फोर पे वन है सेवन पे वन है चलेगा यस सर यस सर तो इसको हम मेन टर्म्स में कैसे लिख सकते हैं वन का मेन टर्म क्या है आपका ए बार बी बार सी प्लस टू का मेन टर्म क्या है आपका ए बार बी सी बार फोर का मेन टर्म क्या है आपका ए बी बार सी बार सी बार और फाइव का मेन टर्म ए सेवन का मेन टर्म क्या है आपका ए बी सी करेक्ट यस नो यस सर ओके यस सर अभी अभी यहां पर लिखता हूं मैं क्या वन टू फोर सेवन सो वन टू फोर सेवन करेक्ट किसी का ग्रुप बन रहा है नहीं बन रहा है सो आई कैन राइट लाइक दिस यस नो यस सर यस सर यहाँ से यहाँ पर कॉपी कर सकते हो ये क्या आपका ए है ये क्या आपका बी है ये क्या आपका बी बार सी बी सी बार करेक्ट तो ये देखिए ये वन है मतलब ए बी बार सी ये आ गया आपका ए बी बार सी सॉरी A bar, this is A bar and this is A, correct? So, आपका A, B bar, C, A bar, B bar, C, correct? Then, this is one more A bar, B, C bar, A bar, B, C bar है आपका, yes? Then, this is A, B bar, C bar, correct? And this is A, B, C, so this is A, B, C, correct? Yes, no? Yes, yes, sir. समझ में आया? Yes or no? Yes, sir. Yes, sir. Now, now, you can simplify this thing by using again Boolean expression. Okay? और हम क्या करेंगे? Let us say that I will take one more expression that is Z and then I will just ओके सो अभी जेड काम करेंगे चलेगा सो आई जस्ट रब दिस थिंग्स कैन आई रब दिस आई जस्ट रब दिस थिंग फॉर माय सिंपलिसिटी पर्पस आई विल अगेन राइट द कॉलम नंबर्स दिस इज जीरो वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन ओके नाउ जेड वी कैन राइट इट एज हम जेड ऐसे लिख सकते हैं जेड आई कैन राइट इट एज ओके Shall I rub this thing? I will rub this thing, okay? Yes. Z ka expression kaise likh sakte hum log? Z I can write it as summation of min terms of boliye. Kaun se terms hai abhi? 3, 5, 6, 7. 5, 6, 7. Very good. So this is 3, 5, 6, 7. Okay? Now, what is this 3? A bar B C. Haan, plus, huh? A B bar C, हाँ,
ABC bar and हाँ ABC. ओके अभी इसको सिंप्लीफाई हम कर सकते हैं ना, यस कुछ सर दोनों में यस से सर सी कॉमन निकालिए और फिर ऐसे कर सकते हैं सिंप्लीफाई, राइट? यस सर ओके ओके सो इंस्टेड ऑफ डूइंग दिस सिंप्लीफिकेशन फ्रॉम के मैप हाउ वी कैन राइट इट लेट अस सी. ओके सो विथ रेड कलर आई एम ट्राइंग टू राइट वंस. वन कहाँ कहाँ पर लिखना पड़ेगा मुझे? 3, 5, 6 and 7. 3, 5, 6, 7 करेक्ट. ओके नाउ ग्रुप किस किस के बना सकते हैं हम लोग? ग्रुप किस किस ए के बार बना बी सकते सी हैं? ए बार हाँ बी सी एक ग्रुप जो है वो बनेगा, देखिए एक तो दो वंस का ग्रुप बना सकते हैं, नहीं तो चार वंस का. तो यहां पर इन दोनों का ग्रुप बन गया आपका, इन दोनों का ग्रुप बन गया करेक्ट. यस सर यस सर ओके ये दो ग्रुप में, ये दो ग्रुप में, ये दो ग्रुप में आई एम जस्ट राइटिंग विद ग्रीन कलर, राइट? जेड आई कैन डायरेक्टली राइट फ्रॉम हियर. व्हाट इज कॉमन इन दिस टू ग्रुप? बीसी लिख दिया मैंने. ओके और किन दोनों का ग्रुप बनेगा? 5 और 6. 5 नहीं 5 6 का नहीं बनेगा ना, दो पास पास में चाहिए. 6 और 7 का. हाँ 6 और 7 का बनेगा, बराबर है? थोड़ा कलर चेंज करता हूँ मैं. ओके रेड कलर ले लेता हूँ, रेड थोड़ा ज्यादा ही गंदा हो गया, ऑरेंज ले लेता हूँ. तो 6 और 7 का ग्रुप बन गया, चलेगा? चलेगा. तो आई कैन ओके ये दो दो में कौन कॉमन है बोलिए? बराबर यहाँ से ए कॉमन है. ओके और मैं हमेशा क्या करूंगा पता है, यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ ना ऑरेंज कलर से, तो यहाँ पर मैं एडिशन करूंगा. यहाँ पर कौन कॉमन है? ए कॉमन है. और यहाँ इन दोनों में से कौन कॉमन है? बी कॉमन है, इनटू बी करेक्ट. प्लस और कौन बचा है, और किसका ग्रुप बचा है? 5 and 7. ओके तो इन दोनों का ये ग्रुप बचा है. तो ये ग्रुप में बोलिए कौन कॉमन है? ए सी ए और सी. यहाँ से फिर से ए कॉमन है और थोड़ा कलर कौन सा लिया था मैंने? ब्लू लिया था. तो यहाँ से ए कॉमन है, यहाँ से कौन कॉमन है? सी कॉमन है करेक्ट. यस नो? यस सर. ओके सो समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? तो इसमें क्या हो रहा है ना, इसमें डायरेक्टली सिंप्लीफाइड फॉर्म आता है. यहां से हमने सीधा सिंप्लीफाइड फॉर्म लिख दिया. सो लाइक दिस के मैप इज यूज्ड फॉर सिंप्लीफिकेशन पर्पस. यस यस सर. इज इट सिंपल सर? यस सर. ओके ओके टिल व्हाट टाइम इज आवर लेक्चर? 11:45 सर. ओके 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 सो दिस इज द थिंग. एनी प्रॉब्लम इन दिस के मैप? नो सर. नो सर. नाउ लेट मी गो हियर and let us have some examples, right? Okay. अभी देखिए यहाँ पर बोलिए, यहाँ पर मैं ऐसे लिख सकता हूँ, यहाँ पर decimal equivalent 0, 1, 2, 3. कहाँ कहाँ पर 1 लिखना पड़ेगा? 1 पे और 3 पे. यहाँ पर बोलिए 0, उसके बाद में 0, 1, 1, ये 2 और 3. तो 1 और 3 पे मैंने 1, 1 लिख दिया करेक्ट. 1, 3 पे 1, 1 लिख दिया और इन दोनों का ग्रुप बना लिया. इन दोनों का ग्रुप बनाएंगे तो फिर कॉमन क्या आएगा यहाँ पर? सिर्फ बी कॉमन है. सो इसका एक्सप्रेशन एफ इज इक्वल टू बी. यस नो? यस सर. बराबर है ना? ये देखिए बी वाला कॉलम सेम है, एफ वाला भी कॉलम सेम है, इसलिए आई कैन डायरेक्टली राइट एफ इज इक्वल टू बी. यस सिंपल है? यस सर. यस सर. यस सर. ओके ओके नाउ नेक्स्ट नेक्स्ट टू अभी देखिए. हाँ अभी देखिए 1, 1 तो बोलिए कहां पर आना पड़ेगा मुझे? ये आप कर सकते हो, अभी एक बार देख लीजिए दो एग्जांपल्स. चलेगा? 2, 3 पोजीशन. हाँ यस सर. ओके देखिए यहां पर देखिए 0, 1, 2, 3. यहां पर 2 है, यहां पर 3 है. 2, 3 के जगह 1, 1 लिख दूंगा. इन दोनों का दोनों में कॉमन कौन है? ये ए है. सो डायरेक्टली इसका एफ इज इक्वल टू ए. यस करेक्ट. दिस कॉलम एंड दिस कॉलम आर सेम, बराबर है? यस सर. ग्रुप कर दिया ना. ओके अभी यहाँ पर क्या है, 1, 2 सेम है तो 1 और 2 डाल दिया. तो फिर अभी इन दोनों का ऐसा होगा क्या कॉम्बिनेशन? नहीं. नो सर.
क्योंकि डायगोनल ग्रुपिंग इज नॉट अलाउड, सो इसमें जो है वो लिखना पड़ेगा आपको, है ना? यस सर, यस सर, ओके। सो ये एक बार देख लेना, पीपीटी आपके साथ मैंने शेयर किया है, ओके तो अभी देखिए थ्री वेरिएबल्स का मैं मैंने बता दिया। थ्री वेरिएबल्स में देखिए, हाँ ये हमने देखा सेम थिंग, इंस्टेड ऑफ एबीसी वी आर सीन एक्स वाई जेड हियर, ओके यस यस ओके। उसके बाद में कॉम्बिनेशन देखिए, कॉम्बिनेशन चार का भी कॉम्बिनेशन हो सकता है, अगर ये चार का कॉम्बिनेशन है, अगर ये चार का कॉम्बिनेशन है तो बोलिए इन दोनों में कॉमन कौन है? जेड। इन दोनों में कॉमन कौन है? कुछ भी नहीं, तो ये चार के कॉम्बिनेशन को मैंने सिर्फ जेड लिखा, चलेगा? यस सर, यस सर। उसके बाद ये वन है, इसका किसके साथ कंबाइन हो सकता है? ये वन के साथ में कंबाइन हो सकता है। इन दोनों में कॉमन क्या है? एक्स एक्स, और इन दोनों में कॉमन क्या है? वाई है, तो एक्स वाई आ गया, करेक्ट? यस सर, यस सर। ये वन बचा है, ये वन का इसके साथ में कंबाइन हो सकता है। इन दोनों में कॉमन कौन है? एक्स है, और इन दोनों में कॉमन कौन है? वाई बार है। सो कैन आई राइट इट एज एक्स इंटू वाई बार, और पहला ये एक्स बार इंटू जेड, करेक्ट? एक्स बार है, ये वाई बार है, करेक्ट? यस नो? यस सर, यस। सो जस्ट गो थ्रू दिस टुडे एंड टुमारो वी कैन मीट, ओके? जस्ट गो टू द एग्जांपल्स एंड टुमारो अगेन वी कैन कंटिन्यू बाय यूजिंग के मैप, ओके? एनी प्रॉब्लम इन दिस? एनीवन एनी प्रॉब्लम? No, sir. No, sir. No, sir. Okay. Anything you want to